हरी कृष्णा श्री नरोत्तम दास ठाकुर द्वारा सिद्ध नरोत्तम पदावली हरि हरि बड सेल मर में रहिल हरि हरि बड सेल मर में रहिल पाई अदरे लभतनु श्री कृष्ण भजन बिनु जन्म मोर विफल हरि हरि बड़ शेल मर में रहील पाईया दुरेलाभ लभतनु श्री कृष्ण भजन बिनु जन्म मोर विफल नंदन हरि नवदीपे अवतारि जगत भरिया प्रेम दिल दला पामर मती। विशेष अति तेहि मोरे नहिल जन्म मोर विफल हैल स्वरूप रूप रघुनाथ ताहत ताहति मोर मोरमती दिव्यचिन्ता मणिधामा वृन्दवनहि नस्थान् सेधामेना से मती। ना विशेषविषयमती नाहिल वैष्णवेरति निरन्तरखेदुठमान् नरोतम दास कहे नरोत्तमदासकहे सिजिवेर उचितनाहे श्रीगुरु वैष्णव सेवा विने हरि हरि बडा बडशमर मे रहिल् पाया दुर्लभ तनु कृष्ण भजन बिनु जन्म मोर विफल हे हरि मेरे हृदय में एक बड़ी वेदना हो रही है दुर्लभ मनुष्य देह प्राप्ति के बाद भी मैंने भगवान श्री कृष्ण का भजन नहीं किया अतः मेरा जीवन व्यर्थ हो गया यद्यप ब्रजन नंदन कृष्ण ने नवदेव धाम में प्रकट होकर पूरे विश्व में भगवत प्रेम का वितरण किया केवल मैं ही उनकी कृपा को प्राप्त नहीं कर सका क्योंकि मैं अत्यंत पापी एवं कठोर हृदय ही हूँ मेरे मन में श्रील स्वरूप दमोदर गोस्वामी श्री सनातन गोस्वामी श्रील रूप गोस्वामी श्रील रघुनाथ दास गोस्वामी श्रील रघुनाथ भट्ट गोस्वामी श्रील गोपाल भट्ट गोस्वामी के प्रति कोई आकर्षक नहीं है ना ही मैंने वृंदावन में रहने की इच्छा की श्री नरोत्तम राज ठाकुर प्रार्थना करते हैं मेरा मन सदैव इन तृप्तियों में संलग्न रहता है और मैंने वैष्णों के प्रति आसक्त विकसित नहीं की इसलिए मैं सदैव दुखी तथा शोकाकुल हूँ गुरु और वैष्णव सेवा के बिना जीव का सुख नहीं है हरे कृष्ण